हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं श्री यानी कि नीरज। तो आज बात करेंगे, अगर आप मोबाइल यूज करते हैं तो 2-3 चीज़ आपको जानना ज़रूरी है। अगर आप नहीं जानते हैं तो आपको नाजायज़ तरीके से खर्च हो जाएगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप सर्विस सेंटर चले गए तो आपको उसमें 500, 600, 1000 रुपये भी खर्च हो सकता है। तो आपको नॉलेज होना चाहिए अगर आप मोबाइल यूज करते हैं तो। किसी भी फ़ोन का, मान लेते हैं फ़ोन है तो होता क्या है कि धीरे धीरे आवाज़ कम जाता है। वैसे में आपको लगता है कि आपके मोबाइल का स्पीकर ख़राब हो गया तो आप सर्विस सेंटर चले जाते हैं रिपेयर करवाने के लिए। वैसे में आपसे कुछ पैसा ले लिया जाता है और अथराइज भी है कि आपका कोई काम करेगा तो अपना चार्ज तो लेगा ही लेगा। लेकिन आपको अगर वह नॉलेज होगा कि आपका अगर फ़ोन का स्पीकर ख़राब हो गया है तो सिंपली घर पे कैसे ठीक करना है, यही सब कुछ आज इस वीडियो में जानने वाले हैं। यहाँ का एयर स्पीकर अक्सर आपको स्लो साउंड हो जाता है तो आपको लगता है कि स्पीकर ख़राब हो गया, या फिर म्यूजिक का साउंड, जो गाना वाना अगर आप सुनते हैं तो आवाज़ कम गया है तो भी आपको लगता है कि शायद मेरे फ़ोन का स्पीकर ख़राब हो गया। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से घर पे ही फ़ोन को आसानी तरीके से, ये वाला स्पीकर हो या फिर ये वाला स्पीकर हो, या फिर आप बोल रहे हैं वो आवाज़ आगे तक कम जा रही हो, ये सब कुछ सिंपली इसी वीडियो में जानेंगे और सिंपली आप घर पे प्रॉब्लम सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, आपको बताते हैं कैसे ठीक करना है। सबसे पहले आपके पास ऐसा ब्रश होना चाहिए, ठीक है, ओनली फॉर ब्रश। आपको क्या करना है, डरना नहीं है। सबसे पहले अगर डरते हैं तो प्रॉब्लम हो जाएगा। डर के आगे जीत होती है, आपको तो पता ही है। और उससे पहले कि चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं और ऐसे ही चले जाते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए क्योंकि बहुत मेहनत करते हैं भाई, लाइक वाइक नहीं करते तो थोड़ा सा टेंशन हो जाता है। तो आपको क्या करना है, मोबाइल का बैक पाउच को निकाल लेना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद सिंपली यहाँ पे स्पीकर है, ठीक है, जिसे कि हम बात करते हैं। सिंपली आपको ब्रश हार्ड थोड़ा होना चाहिए, हार्ड। आपको ऐसे ऐसे मारना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो स्पीकर का जो ग्रिल है, बहुत डस्ट निकल गया भाई। आपको ऐसे ऐसे साफ करना है, ठीक है भाई। इतना गाड़ी जाएगा तो कैसे वीडियो बनाएंगे। पहले तो आपको साफ करना है, ठीक है। साफ करने के बाद ग्रिल, जो स्पीकर का ग्रिल है एयर स्पीकर का, उस पर कुछ इस तरीके से करीब 50 से ऊपर बार, 50 बार से ऊपर ऐसे मारना है, ठीक है। उसके बाद ऐसे ऐसे साफ करना है, ठीक। ऐसे ऐसे मारना है, साफ करना है, ठीक है। फर्स्ट स्टेप मैं ऊपर का स्पीकर के बारे में आपको बता दिया। नेक्स्ट नीचे का जो ये छोटा सा हॉल आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा। तो इसमें क्या है कि आप जब बोलते हैं तो आपका आवाज़ एब्जॉर्ब करता है और सामने वालों को भेजता है, जहाँ कि आप कॉल करके होते हैं। तो इसको भी कुछ इस तरीके से पहले तो साफ़ करना है। उसके बाद ऐसे ऐसे आपको, तो ये छोटा सा जो हॉल है वो माइक का है। सिंपली कुछ इस तरीके से ऐसे ऐसे आपको उस हॉल पे मारना है। वैसे ही आपको क्या करना है कि यहाँ पे स्पीकर का ग्रिल है, ठीक है, जो लाउड स्पीकर होता है। सिंपली पहले तो ऐसे ऐसे साफ करना है, ठीक है। उसके बाद उसमें भी कुछ इस तरीके से मारना है, करीब 50 बार, ठीक है। फिर साफ करना है। उसके बाद 100% गारंटी के साथ मैं बोलता हूँ कि आपके फ़ोन का जो यहाँ का स्पीकर है वो सीधा, अगर 50% बज रही थी तो अब भी वो 100% हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट जो साउंड का है, जो जिससे कि आप गाना सुनते हैं तो आवाज़ कम फील होता था, आप कम गाना को सुन पाते थे, साउंड कम, वो सीधा 50% इंक्रीज हो जाएगा साउंड। और सामने अगर आप किसी को कॉल करते हैं, सामने वाला आपको कंप्लेन करता है कि आपका आवाज़ मेरे पास कम आ रहा है, तो वो भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये 100% काम करती है। यही नहीं मैं वीडियो बनाया, एक बार ट्राई करो। अगर नहीं प्रॉब्लम फिर भी नहीं होता है तो आपको जो मेरे को बोलना है बोल सकते हैं कमेंट बॉक्स में। फिलहाल आज के लिए इतना ही। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।